गैस फुल चिकन तंदूरी बना रहे हैं। जब कट लगा के पूरा धो दिया, एकदम मस्त साफ कर लिया और यहाँ पे पूरा मसाला डाल दिया मैरिनेट करने के लिए। और यहाँ पे पूरा चिकन मसाला से पूरा मिला और इसमें तंदूर में सेकेंगे। और यहाँ से पानी भर लिया मस्त गर्म करने के लिए। यहाँ पे प्याज व्याज सब कटना चालू कर दिया मस्त से। ये क्या है? इंडियन बिरयानी गोभी बोले पत्थर का यूज करेंगे मतलब। अच्छा इसमें वो रखेंगे पूरा, फिर उसको गरम भाप में रखेंगे। पैक कर लिया हांडी में और गरम हीट से पूरा पकेगा। पूरा तैयार हो चुका है, देख सकते हो फुल चिकन तंदूरी।